एवरीवन। सो आज का जो व्लॉग है वो है हमारे बेटे की 1 ईयर की गिफ्ट अनबॉक्सिंग का। तो चलिए हम सबको गिफ्ट दिखाते हैं। चलो, जो हमने गिफ्ट दिया अपने बेबी को हम वो दिखाते हैं आपको। ये चैन, ये मेरी तरफ से है चैन, मेरे नन्नू के लिए। मेरी नन्नू छोटी सी। अब पापा की तरफ से देखते हैं पापा ने क्या दिया है। अरे ये पापा ने दिया है, इसमें है कड़ा। नन्हे कड़ा, चांदी का कड़ा अपने नन्नू के लिए पापा की तरफ से है ये। मेरा बेटा देखो। नन्नू देखो, मेरे नन्नू का छोटा सा कड़ा, छोटी सी चैन। नन्नू दिखा दे, हेलो करो सबको, जय करके दिखाओ, जय क्लैपिंग करो करो। क्लैपिंग करते हैं। ले चल बॉक्स में। नन्नू की पहले ये साइकिल आई है और उसके बाद ये स्कूटर मेरे नन्नू का। दिखा उसको खड़ा। ये बहुत सारे लिफाफे हैं। ये स्कूटर इस नन्नू का है। अगेन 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 ये साइकिल, एक और साइकिल इसकी, जो किसने दिया है? उसकी नानी ने। इसकी नानी ने दी है। इसको रख दो नीचे रखो ना। रुको अभी अनबॉक्स कर रहे हैं। छोटा भी मग नन्नू के दूधू के लिए। Now this one गिरा देगा। क्या गिरा देगा? वो क्या वो गिरा देगा? यहाँ दिखा यार। ये हमारे गुड्डे के कपड़े हैं। ये हमारे नन्नी के लिए कपड़े आए हैं। शादी में बना देंगे। वाह। नेक्स्ट चलो वो करते हैं। ये तो फायर ब्रिगेड वाली गाड़ी है इसकी। अरे ये क्या है नन्नू का? और ये तो फायर ब्रिगेड। ये तो रेस्क्यू टीम है पूरी। इसमें डाल दे नन्नू। अरे गुड्डू के पास ना तो बड़ा था, बुझा बड़ा था गुड्डू के पास, सेम बिल्कुल। नन्नू नो नो ओए नो। इसमें है ये छोटी इधर आओ। सा टेडी। ये किसने ये यार? Now this one also one teddy. कितना cute. नन्नू ना बेटा। ओ अभी ये वाला गिफ्ट देखते इसमें क्या है। एक किसने दिया? मेरे दोस्त ने। ये इनके फ्रेंड्स ने दिया। ओहो कूल है इसका। अरे ये क्या है नन्नू का? वाह डरते नहीं बेटा। और बाप रे, ये फूल है। ये तो फूल है नन्नू का छोटा सा। अरे और ये बॉल आई है इसके साथ। ये तो बड़ा अच्छा गिफ्ट आया भैया। ये तो गिफ्ट 1 नंबर का है। ये तो 1 नंबर का गिफ्ट है। ये पन्ने। और अब लास्ट गिफ्ट दिस वन। देखते हैं ये क्या है। स्कूटर। इसमें स्कूटर है फिर से, 1 मोर स्कूटर। डर क्यों रहा है? ले फेंक दे बस। ये ऊपर से बोलो। मेरे बेटा तुझे पता नहीं चमकीली पड़ी है, तो खेला करता था बचपन में।
वाला है ये। रख दे सारा रख दे। नन्नू का एक और स्कूटर है। सो ये थी हमारी गिफ्ट अनबॉक्सिंग। सबने बहुत अच्छे गिफ्ट दिए। थैंक यू सो मच सबको। थैंक यू सो मच गाइस अच्छे गिफ्ट के लिए। थैंक्स टू एवरीवन। इसको फूल अच्छा लगा भाई है ना? सो बाय बाय। आपको कैसा लगा हमारा गिफ्ट अनबॉक्सिंग कमेंट करके जरूर बता देना। हमारी वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू, बाय बाय।